मिठाई ले लो मिठाई। अरे वाह मिठाई, मेरी फेवरेट चीज। ये कोलगेट खाली कर लेता हूँ। ये पापा के नए वाले जूते भी बेच दूंगा। जल्दी आओ मिठाई ले जाओ। अंकल अंकल ये लीजिए, मुझे इनकी मिठाई दे दीजिए। मेरे पापा बहुत कंजूस है, पैसे नहीं देते। अरे कोई बात नहीं बेटा, ठीक है अभी देता हूँ। अरे यार देखने में तो बहुत टेस्टी लग रही है, अंकल जल्दी दो। ये लो बेटा। पापा के जूते बेच दिए, अब क्या जवाब दूंगा उन्हें, कुछ तो करना होगा। आइडिया, मिंटू ये ले मिठाई और ये मुझे दे दे। नो, अच्छा सारी ले ले। ठीक है मैं घर जा रहा हूँ। अब देखो मेरा कमाल, पापा के लिए सेम पहले जैसे जूते बना दूंगा। हैं? अरे जूते तो मेरे हैं, ये इसके पास कहाँ से आए? लगता है चिंटू ने जूते बेच दिए मेरे। अब इनके ऊपर सेम पहले जैसा कलर कर देता हूँ ताकि पापा को पता ना चले। चलो ये तो रेडी है, अब घर चलता हूँ। अरे तुझे इतना पसीना क्यों आया है? कहाँ गया था? पापा अब तक किसी ने भी वीडियो को लाइक नहीं किया। ये बिना बोले ही लाइक कर देते हैं पागल।